अस्सलाम वालेकुम मिस्टर बटीक बूस्टर, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है कि अच्छे होंगे। हमारे पास जो गाड़ी है लेक्सिस 430 है, ठीक है। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी, गाड़ी मिसिंग नहीं हो रही थी। हमने इसका जब चेक किया तो इसमें जो मिस फायर आ रही थी, इसके कॉइलों की आ रही थी, यानी कि 1 नंबर 2 नंबर ऐसे करके ना तकरीबन 6-7 जो है ना मिस फायर की कॉइलें दे रही थी। इसमें प्रॉब्लम क्या थी मेरे भाई, ये देखें इसके जो प्लग है इसमें ऑयल आया हुआ है, ठीक है जी। ये जब ऑयल इसके अंदर चला जाता है, ठीक है, इसके अंदर जाता है तो हमारा जो है ना प्लग वो काम करना छोड़ देते हैं, मतलब काम करते हैं लेकिन उसमें मिस फायर आना शुरू हो जाता है। ये यानी कि जो इसने स्पार्क का कंप्लीट करना होता है ना, वो 100 देना होता है, तो वो तकरीबन 70%, 30%, 40% ऐसे ऊपर नीचे इसका स्पार्क होता रहता है, यानी कि मिस फायर होता रहता है। तो मसला क्या था हमारी गाड़ी में, ये देखिए जी, ऑयल तो आपने देख लिया है। मसला क्या था हमारे गाड़ी में, ये देखें, ये इसकी जो सीलें हैं ना, ये सीलें खराब थी। ये इसकी सीलें हो जाती है, जब हार्ड हो जाती है ना, इससे ऑयल लीक होता है, जो कि इसके प्लग के अंदर चला जाता है, कॉइलों के अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से उसका जो स्पार्क होना होता है वो स्पार्क कंप्लीट होता नहीं है, जिसकी वजह से गाड़ी हमारी शेकिंग होती है, ठीक है। हम लोग वायर चेक करते हैं, हम लोग इधर से चेक करते हैं, लेकिन सबसे पहले क्या है, ऐसी कंडीशन में क्या है कि आपने सबसे पहले इसकी कॉइल खोल के चेक करनी होती है कि कॉइल में अगर ऑयल आया तो इसका ये सीले, इसकी टैपर की सीलें चेंज करें। देखें, ऑयल बाहर भी आ रहा था, मिस फायर भी था, ठीक है, तो इसकी सीलें चेंज करें, गाड़ी हमारी ओके है, दैट्स इट।